श्री आदिनाथाय नमः। अपने दोनों हाथों को जोड़कर अपनी आंखों को बंद करके मन में ऋषभ देव भगवान का स्मरण करके हम लोग भक्तामृत शुरू करेंगे। भक्त अमरनत मुकुट सुमणियों की सुप्रभा का जो भाषक, पाप रूप अति सघन तिमिर का ज्ञान दिवाकर सा नाशक, भवजल पतित जनों को जिसने दिया आदि में अवलंबन, उनके चरण कमल को करते सम्यक बारंबार नमन। सकल वाडमय तत्वबोध से उद्भव पटुतर धीधारी, उसी इंद्र की स्तुति से है वंदित जग जन मनहारी। अति आश्चर्य की स्तुति करता उसी प्रथम जिन स्वामी की, जगनामी सुखधामी तद्भव शिवगामी अभिरामी की। स्तुति को तैयार हुआ हूँ मैं निर्बुद्धि छोड़ के लाज, विज्ञ जनों से अर्चित है प्रभु मंद बुद्धि की रखना लाज। जल में पड़े चंद्रमंडल को बालक बिना कौन मतिमान, सहसा उसे पकड़ने वाली प्रबलेच्छा करता गतिमान। है जिन चंद्रकांत से बढ़कर तव गुण विपुल अमल अतिश्वेत, कह न सके नर है गुण सागर सुर गुरु के समबुद्धि समेत। मक्र नक्र शक्रादि जंतु युत प्रलय पवन से बड़ा अपार, कौन भुजाओं से समुद्र के हो सकता है पर ले पार। वह मैं हूँ कुछ शक्ति न रखकर भक्ति प्रेरणा से लाचार, करता हूँ स्तुति प्रभु तेरी जिसे न पूर्वापर्य विचार। निज शिशु की रक्षार्थ आत्मबल बिना विचारे, क्या न मृगी जाती है मृगपति के आगे, प्रेम रंग में हुई रंगी। अल्प श्रुत हूँ श्रुतवानों से हास्य कराने का ही धाम, करती है वाचाल मुझे प्रभु भक्ति आपकी आठों याम। करती मधुर गान पिक मधु में जग जन मन हर अति अभिराम, उसमें है तु सरस फल फूलों से युत हरे भरे तरु आम। जिनवर की स्तुति करने से चिर संचित भविजन के पाप, पल भर में भग जाते निश्चित इधर उधर अपने ही आप। सकल लोक में व्याप्त रात्रि का भ्रमर सरीखा काला ध्वांत, प्रातः रवि की उग्र किरण लख हो जाता क्षण में प्राणांत। मैं मतिहीन दीन प्रभु तेरी शुरू करूं स्तुति अगहान, प्रभु प्रभाव ही चित्त हरेगा संतों का निश्चय से मान। जैसे कमल पत्र पर जल कण मोती के से आभावान, टिपते हैं फिर छिपते हैं असली मोती में है भगवान। दूर रहे स्तोत्र आपका जो कि सर्वथा है निर्दोष, पुण्य कथा ही किंतु आपकी हर लेती है कल्मश कोश। प्रभा प्रफुल्लित करती रहती सर के कमलों को भरपूर, फेंका करता सूर्य किरणों को आप रहा करता है दूर। त्रिभुवन तिलक जगतपति है प्रभु सद्गुरुओं के है गुरुवर्य, सद्भक्तों को निज सम करते इसमें नहीं अधिक आश्चर्य। स्वाश्रित जन को निस्सम करते धनी लोग धन धरनी से, नहीं करें तो उन्हें लाभ क्या उन धनिकों की करनी से। हे अनिमेष विनोक विलोकनीय प्रभु तुम्हें देख कर परम पवित्र तोषित होते कभी नहीं है नयन मानवों के अन्यत। चंद्र किरण सम उज्ज्वल निर्मल क्षीरोदधि का कर जलपान, कालोदधि का खारा पानी पीना चाहे कौन पुमान। जितने थे जितने जैसे अणुओं से निर्मापित प्रभु तेरी देह, थे वैसे उतने अणु जग में शांत रागमय निसंदेह। है त्रिभुवन के शिरोभाग के अद्वितीय आभूषण रूप, इसीलिए तो आप सरीखा नहीं दूसरों का है रूप। कहाँ आपका मुख अति सुंदर सुरनर उरग नेत्रहारी, जिसने जीत लिए सब जग के जितने थे उपमाधारी। कहाँ कलंकी बंक चंद्रमा रंक समान कीट सा दिन, जो पलाश सा फीका पड़ता दिन में हो करके छविछीन। तव पूर्ण तव गुण पूर्ण शशांक कांतिमय कला कलापों से बढ़ के, तीन लोक में व्याप्त रहे हैं जो कि स्वच्छता में जड़ के। विचरे चाहे जहाँ की जिनको जगन्नाथ का एक आधार, कौन माई का जाया रखता उन्हें रोकने का अधिकार। मद की छकी अमर ललनाएं प्रभु के मन में तनिक विकार कर न सकी, आश्चर्य कौन सा रह जाती है मन को मार। गिर गिर जाते प्रलय पवन से तो फिर क्या वह मेरु शिखर हिल सकता है रंच मात्र भी पाकर झंझावात प्रखर। धूप न बत्ती तेल बिना ही प्रकट दिखाते तीनों लोग, गिरी के शिखर उड़ाने वाली बुझा न सकती मारो झोंक। तिस पर सदा प्रकाशित रहते गिनते नहीं कभी दिन रात, ऐसे अनुपम आप दीप हैं स्वपर प्रकाशक जग विख्यात।
अस्त न होता कभी न जिसको ग्रस पाता है राहु प्रबल, एक साथ बतलाने वाला तीन लोक का ज्ञान विमल, रुकता कभी प्रभाव न जिसका बादल की आकर के ओट, ऐसी गौरव गरिमा वाले आप अपूर्व दिवाकर कोट, मोह महात्म दलने वाला सदा उदित रहने वाला, राहुन बादल से दबता पर सदा स्वच्छ रहने वाला, विश्व प्रकाशक मुख सरोस्तव अधिक कांतिमय शांति स्वरूप है, अपूर्व जग का शशि मंडल जगत शिरोमणि शिव का भूप, नाथ आपका मुख जब करता अंधकार का सत्यानाश, तब दिन में रवि और रात्रि में चंद्रबिंब का विफल प्रयास, धान्य खेत जब धरती तल के पके हुए हों अति अविराम शोर मचाते जल को लादे हुए घनों से तब का काम, जैसा शोभित होता प्रभु का सुपर प्रकाशक उत्तम ज्ञान, हरिहरादि देवों में वैसा कभी नहीं हो सकता भान, अति ज्योतिर्मय महारतन का जो महत्व देखा जाता, क्या वह किरणाकुलित कांच में अरे कभी लेखा जाता, हरिहरादि देवों का ही मैं मानूं उत्तम अवलोकन, क्योंकि उन्हें देखने भर से तुझसे तोषित होता मन, हे परंतु क्या तुम्हें देखने से हे स्वामिन मुझको लाभ, जन्म जन्म में लुभा न पाते कोई मेरा यह मम बिताब, सो सो नारी सो सुत को जनती रहती, सो ठोर तुमसे सुत को जनने वाली जननी महती क्या है, और तारागण को सर्व दिशाएं धरे नहीं कोई खाली, पूर्व दिशा ही पूर्ण प्रतापी दिनपति को जनने वाली, तुमको परम परुष मुनि माने विमल वर्ण रवि तुम्हारी, तुम्हें प्राप्त कर मृत्युंजय के बन जाते जन अधिकारी, तुम्हें छोड़कर अन्य न कोई शिव पर पथ बतलाता है, किंतु विपर्य मार्ग बताकर भव भव में भटकाता है, तुम्हें आद्य अक्षय अनंत प्रभु एकानेक तथा योगी, ब्रह्मा ईश्वर या जगदीश्वर विदितनाथ मुनिनाथ मुनीश, विमल ज्ञानमय या मकर ध्वज जगन्नाथ जगतपति जगदीश इत्यादि नामों कर्माने संत निरंतर विभो निधीश, ज्ञान पूज्य है अमर आपका इसीलिए कहलाते बुद्ध, भुवन त्रय के सुख संवर्धक अति तुम्ही शंकर हो शुद्ध, मोक्ष मार्ग के आदि प्रवर्तक अतः विधाता कहे गणेश, तुम सम अवनी पर पुरुषोत्तम और कौन होगा अखिलेश, तीन लोक के दुख हरण करने वाले है तुम्हें नमन, भूमंडल के निर्मल भूषण आदि जनेश्वर तुम्हें नमन, हे त्रिभुवन के अखिलेश्वर हो तुमको बारंबार नमन, भवसागर के शोषक पोषक भव्य जनों के तुम्हें नमन, गुण समूह एकत्रित होकर तुझ में यदि पा चुके प्रवेश, क्या आश्चर्य न मिल पाए हों अन्य आश्रय उन्हें जिनेश, देव कहे जाने वालों से आश्रित होकर गर्वित दोष, तेरी ओर न झांक सके वे स्वप्न मात्र में है गुण कोश, उन्नत तरु अशोक के आश्रित निर्मल किरण उन्नत वाला, रूप आपका दिखता सुंदरतम हर मन हर छवि वाला, वितरण किरण निकर तुम्हारक दिनकर घन के अधिक समीप, नीलांचल पर्वत पर होकर नीलांचन करता ले दीप, मणिमुक्तामय किरणों से चित्रित अद्भुत शोभित सिंहासन, कांतिमान कंचन सा दिखता जिस पर तव कमनीय वदन, उदयाचल के तुंग शिखर से मानो सहस्त्र रश्मि वाला, किरण जाल फैला कर निकला हो करने को उजियारा, ढुरते सुंदर चवर विमल अति नवल कुंद के पुण्य समान, शोभा पाती देह आपकी रोपि धवल सी आभावान, कनकाचल के तुंग श्रृंग से झरझर झरता है निर्झर, चंद्र प्रभासम उछल रही हो मानो उसके ही तट पर, चंद्र प्रभासम झल्लरियों से मणिमुक्तामय अति कमनीय दीप्तिमान शोभित होते हैं, सिर पर छत्र त्रय भवदीय ऊपर रहकर सूर्य रश्मि का रोक रहे हैं प्रखर प्रताप, मानो वे घोषित करते हैं त्रिभुवन के परमेश्वर आप, ऊंचे स्वर से करने वाली सर्व दिशाओं में गुंजन करने वाली तीन लोक के जन जन का शुभ सम्मेलन, पीट रही है डंका हो सद धर्मराज की ही इस प्रकार बज रही गगन में भेरी तव यश की अक्षय, कल्प वृक्ष के कुसुम मनोहर पारिजात एवं मंदार, गंधोदक की मंद वृष्टि करते हैं प्रमुदित देव उदार, तथा साथ ही नभ से बहती धीमी धीमी मंद पवन, पंक्ति बांध कर बिखर रहे हो मानो तेरे दिव्य वचन, तीन लोक की सुंदरता यदि मूर्तिमान बनकर आवे, तनभा मंडल की छवि लगकर तब सन्मुख शर्मा जावे, कोटि सूर्य के ही प्रताप सम किंतु नहीं कुछ भी आता आप, जिसके द्वारा चंद्र सुशीतल होता निष्प्रभ अपने आप,
मोक्ष स्वर्ग के मार्ग प्रदर्शक प्रभुवर तेरे दिव्य वचन करा रहे हैं सत्य धर्म के अमर तत्व का दिग्दर्शन सुनकर जग के जीव वस्तुतः कर लेते अपना उद्धार इस प्रकार परिवर्तित होते निज निज भाषा के अनुसार जगमगात नख जिसमें शोभे जैसे नभ में चंद्र किरण विकसित नूतन सरसिरुह सम हे प्रभु तेरे विमल चरण रखते जहाँ वहीं रचते हैं स्वर्ण कमल सुर दिव्य ललाम अभिनंदन के योग्य चरण तव भक्ति रहे उनमें अभिराम धर्म देशना के विधान में था जिनवर का जो ऐश्वर्य वैसा क्या कुछ अन्य कुदेवों में भी दिखता है सौंदर्य जो छवि गौर तिमिर के नाशक रवि में है देखी जाती वैसी ही क्या अतुल कांति नक्षत्रों में देखी जाती लोल कपोलों से झरती है जहाँ निरंतर मत की धार होकर अति मदमत्त के जिस पर करते हैं भौरे गुंजार क्रोधा सत्य हुआ यूं हाथी उद्यत ऐरा वत्सा काल देख भक्त छुटकारा पाते पाकर तब आश्रय तत्काल शतविक्षत कर दिए गजों के जिसने उन्नत गंड स्थल कांतिमान गज मुक्ताओं से पाट दिया हो अवनीतल जिन भक्तों को तेरे चरणों के गिरी की हो उन्नत ओट ऐसा सिंह छलांगे भरकर क्या उस पर कर सकता चोट प्रलय काल की पवन उठाकर जिसे बढ़ा देती सब और फीके फुलिंगे ऊपर तिरछे अंगारों का भी हो वे जोर भुनत्रय को निगला चाहे आती हुई अग्नि भबकार प्रभु के नाम मंत्र जल से वह बुझ जाती है उसी बार कंठ को किला सा अति काला क्रोधित हो फण किया विशाल लाल लाल लोचन करके यदि झगटे नाग महाविकराल नाम रूप तब अहिदमनी का लिया जिन्होंने ही आश्रय पग रखकर निशंक नाग पर गमन करें वे नर निर्भय जहाँ अश्व की और गजों की चीत्कार सुन पड़ती घोर शूरवीर नभ की सेनाएं रव करती हैं चारों ओर वहाँ अकेला शक्तिहीन नर जपकर सुंदर तेरा नाम सूर्य तिमिर सम सूर्य सैन्य का कर देता है काम तमाम रण में भालों से बेदित गस्तन से बहता रक्त अपार वीर लड़ाकू जहाँ आतुर हैं रुधिर नदी करने को पार भक्त तुम्हारा हो निराश तह लख अरिसेना दुर्जय रूप तव पादार विंद पा आश्रय जय पाता उपहार स्वरूप वह समुद्र की जिसमें होवे मच्छ मगर एवं घड़ियाल तूफान लेकर उठती हो वे भयकारी लहरें उथाल भ्रमर चक्र में फंसा हुआ हो बीचों बीच अगर जलियान छुटकारा पा जाते दुख से करने वाले तेरा ध्यान असहनीय उत्पन्न हुआ विकट जलोदर पीड़ा भार जीने की आशा छोड़ी हो देख दशा दयनीय अपार इससे व्याकुल मानो पाकर तेरी पद्र संजीवन स्वास्थ्य लाभ कर बनता उनका कामदेव सा सुंदर तन लोह श्रृंखला से जकड़ी हो नख से शिख तक देह समस्त घुटने जंगे छिले बेड़ियों से अधीर जो हैं अति त्रस्त भगवान ऐसे बंदी जन भी तेरे नाम मंत्र की जाप जप कर गत बंधन हो जाते क्षण भर में अपने ही आप ऋषभेश्वर के गुणस्तवन का करते निज दिन जो चिंतन भय भी भयाकुलित हो उनसे भग जाता है हे स्वामी कुंजर समर सिंह शोक रुज अहि दावानल कारागार इनके अति भीषण दुखों का भी हो जाता क्षण में संहार हे प्रभु तेरे गुणोद्यान की क्यारी से चुन दिव्य ललाम गोथी विविध वर्ण सुमनों की गुणमाला सुंदर अभिराम श्रद्धा सहित भविक जन जो भी कंठाभरण बनाते हैं मान तुंग सम निश्चित सुंदर मोक्ष लक्ष्मी को पाते हैं मान तुंग सम निश्चित सुंदर मोक्ष लक्ष्मी को पाते हैं मान तुंग सम निश्चित सुंदर मोक्ष लक्ष्मी को पाते हैं बोलिए ऋषभ देव भगवान की जय जय जय।